ये नई नई लड़कियों का पहला पहला एश्ग इनके गवों के किस्से मुझे हसाने लगे। कोई बहकाता है तो बहक जाती हूँ मैं, हर दफा होश कहां आजमाती हूँ मैं, जिसे सोचकर रातवर तडपती रही, सुबा उठकर वही सब भूल जाती हूँ मैं, दोपल का इंतजार बोलकर जो सदियों से दूर है, अब देखते हैं उसे कवयाद आती हूँ मैं, अब मुझे फिर उदास होना है, फिर आंसू भर आएं हैं, क्यूं आखिर इतना हस कर बोल जाती हूँ मैं, अगर कभी भी आप लोगों ने देखा ही होगा, एक पोस्ट अपडेट होई नी, इस्पेशली फॉर गर्ल्स, तो बहुत सारी तारीफें मिलती हैं, जिसकी शिकायत लड़कों को तो हमेशा रहती हैं, तो उसके लिए, मुद्दे की बात करो जनाब, ये तारीफें कहां तक सच्ची हैं, मकसद की महबद से तो मतलब की दोस्ती अच्छी है, जिनको जितने लोग मनाने लगे, उसको रूठने के उतने ही बहाने लगे, उसको रूठने के उतने ही बहाने लगे, कमजर्फी उसकी कोई क्या जाने, बदनसीबी, कमजर्फी उसकी कोई क्या जाने, हाल बताने में भी जिसको जमाने लगे, ये नई नई लड़कियों के पहला पहला इश्क, इनके गमों के किस्ते मुझे हसाने लगे, मैं अलहदा ही रहूं, ये गजलों का दौर है, क्या पता मेरे शेर तुम्हें रूलाने लगे, ज़िये आखरी शेर है ये इस गजल का, अगर किसी को राफता हो तो बताईएगा, मजाग करना है, तो शौक से करिये जनाब, ये परवा, ये बफवा, ये दिल क्यों लगाने लगे, जिसको जितने लोग मनाने लगे, उसके रूठिमने में उतने बहाने लगे, झाल झाल झाल